साजन आवण कह गया और कर गया कौल ने गिनता गिनता घस गई मारे आ गड़ियार रे करे केसरिया बालम आवो निरे पधारो नि मारे देश देश रे पधारो नि मारे देश। सत श्री अकाल, welcome to the new video of Food by Fortune. Hope you guys liked my previous videos and also we have started with a new range of dips and seasoning. Link is in the description box. आज हम जिस डिश की बात कर रहे हैं वो राजस्थान से इंस्पायर्ड है। राजस्थान की हर गलियों में, हर किचन में आपको ये मिलती है। आज हम बनाने जा रहे हैं राजस्थान की फेमस कचौरी, आलू और प्याज की कचौरी। वैसे तो स्टफिंग दाल की, पीठी की, बट आलू प्याज की कचौरी राजस्थान की फेमस कचौरी है। सो आज हम अपने किचन में बनाएंगे। तो लेट्स स्टार्ट विद अवर कुकिंग और बनाते हैं खस्ता कचौरी और आप सबके साथ शेयर करते हैं ये रेसिपी।
रंग दरिया में ओ रंग रेज तेरे, रंग दरिया में डूबना है बस तेरा बनके, हाय नहीं रहना तुझा बनके। एक भी सांस अलग नहीं लेनी, एक भी सांस अलग नहीं लेनी, खींच लेना प्राण इस तन के, हाय नहीं रहना दूजा बन के। अपने ही रंग में मुझको रंग दे, धीमे धीमे रंग में मुझको रंग दे, सौंदे सौंदे रंग में मुझको रंग दे, रंग देना रंग देना रंग देना। ओ अपने रंग में मुझको रंग दे, धीमे धीमे रंग में मुझको रंग दे, सौंदे सौंदे रंग में मुझको रंग दे, रंग देना रंग देना रंग देना। Hope you guys like the dish and also please like, comment, share and subscribe. और ये कचौरी आप अपने घर में ज़रूर ट्राई करना और मुझे टैग करना मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पे फूड बाय फॉर्चून. लिंक इज़ इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. Thank you for watching. We will be back with another exciting videos.